तर भारतीय हॉकी संघानं पॅरिस ऑलिम्पिकमध्ये ब्रॉन्झ मेडल जिंकले हॉकी संघाच्या या कामगिरीमुळे भारतानं ऑलिम्पिकमध्ये चौथं मेडल जिंकलंय भारतानं स्पेनचा दोन एक असा पराभव करत ब्रॉन्झ मेडल जिंकलं भारतीय हॉकी संघानं सलग दुसऱ्या ऑलिम्पिकमध्ये ब्रॉन्झ मेडल जिंकलंय याआधी भारतानं टोकियो ऑलिम्पिकमध्ये ब्रॉन्झ मेडल जिंकलं होतं भारतीय हॉकी संघाच्या इतिहासात ही दुसरी वेळ आहे जेव्हा भारतानं सलग दोनदा ऑलिम्पिकमध्ये ब्रॉन्झ मेडल जिंकलंय यापूर्वी एकोणीसशे अठ्ठ्याहत्तर आणि एकोणीसशे बहात्तरच्या माफ एकोणीसशे अडुसष्ट आणि एकोणीशे बहात्तरच्या ऑलिम्पिकमध्ये सुद्धा भारतानं ब्रॉन्झ मेडल जिंकलं होतं आणि भारताचा गोलकीपर श्रीजेशचा हा अखेरचा सा आंतरराष्ट्रीय सामना होता भारतानं ब्रॉन्झ मेडल जिंकल्यानं श्रीजेशच्या कारकिर्दीचा गोड हा अत्यंत गोड झालेला आहे लोगों ने बहुत अच्छा खेला है आज और सारी टीम ने अच्छा परफॉर्मेंस किया है जिसकी वजह से आज इन्हें ब्रॉन्ज मेडल जीतना था और हम लोग बहुत खुश है कि इंडिया के पास एक अनदर ब्रॉन्ज मेडल आ गया टेली में वाँगी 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 वाँगी। जी बिल्कुल ये हमारे लिए कहते हैं जख्म पे मरहम लगना इन लोगों ने फाइनली एक मेडल लाया वैसे तो इस का जैसे हॉकी टीम एक टीम गेम है ये पूरी टीम की जीत है हमारी तरफ से और हमारे इंडिया की जीत है जिस हिसाब से इन्होंने परफॉर्म किया और ये मेडल का मैच था ब्रॉन्ज मेडल के लिए खेल रही थी इंडियन टीम काफ़ी क्रूशियल मैच हुआ हमारे लिए जैसा कि स्टार्टिंग में हमने गो, गोल को कंसिड कर लिया था तो काफ़ी टाइम तक हमारा जो चल रहा था मैच काफ़ी डिफेंडिंग का खेल रही थी हमारी टीम तो जिससे कि हम शॉर्ट कॉर्नर भी दो हाफ तक नहीं बना पाए थे जैसे कि एक शॉट मिला जिसमें हमने एक गोल को करके कर हमने मैच को ड्रा किया बाकी फिर इसी तरह से हम इस तरह मैच चलता रहा काफी करीत हो तर ऑलिम्पिक मधील भारतीय हॉकी संघाच्या विजयानंतर पंतप्रधान मोदींनी खेळाडूंना फोन करत त्यांचं अभिनंदन केलं येणारी पिढी तुमचं हे यश नक्की लक्षात ठेवेल अशा शब्दात मोदींनी त्यांचं कौतुक केलंय <laughs> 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 बहुत भारत का नाम रोशन किया आपने और आपको याद होगा मैंने टॉक्यो तो में कहा था आपको तो कि आपने पराजय की पूरी श्रृंखला को तोड़ा है जी सर और आपके नेतृत्व में और आपकी पूरी टीम के प्रयासों से इस बार भी हमने प्रगति की है और मुझे पक्का विश्वास है कि अब हॉकी क्योंकि वो पुराना जो स्वर्णिम काम था वो फिर से आप